दोस्तों, क्या आप जानते हैं बुखार की बीमारी दुनिया में कैसे आई, यानी दुनिया में फीवर कैसे आया। तो ये बात है तूफान नूह के वक्त की, जब अल्लाह ने हजरत नूह अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कश्ती बनाने का। तो हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने कश्ती बनाना शुरू कर दिया और 2 साल में कश्ती बनकर तैयार हो गई। तो फिर अल्लाह ने हजरत नूह अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि इस कश्ती में हर जानवर के जोड़े को सवार कर लो। तो हजरत नूह अलैहिस्सलाम हर जानवर के जोड़े को सवार करने लगे। तो जब बारी आई शेर की, तो लोगों ने कहा ये तो सब कुछ तबाह और बर्बाद कर देगा, ये तो सबको खा लेगा। तो हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने इस बारे में अल्लाह से कहा, तो अल्लाह ने शेर पर बुखार नाजिल कर दिया, जिसके बाद शेर बीमारी की हालत में कश्ती में पड़ा रहा और कुछ करने की उसमें हिम्मत ना रही। तो सबसे पहले बुखार शेर को हुआ और इस तरह से ये बीमारी दुनिया